बाबा जी बेटा, हम सामी आंटी के घर कब जाएंगे? बेटा उनकी शादी हो गई है, अब वो दूसरे घर में रहती हैं और बहुत दूर भी, हम वहाँ नहीं जा सकते। लेकिन क्यों बाबा, वो मेरी फ्रेंड है एंड आई मिस हर। चलो एक काम करते हैं, उन्होंने हमें शादी में इनवाइट किया था ना, हम उनकी सिस्टर की वेडिंग को चलते हैं। ये बाबा, आई लव वेडिंग। मैं अच्छे अच्छे कपड़े पहनूंगी और जस्ट लाइक अ प्रिंसेस। मेरी बेटी है प्रिंसेस, कम हियर। जबरदस्त, कैसी लग रही हो? बहुत खूबसूरत, अल्लाह पाक बुरी नजर से बचाए। अभी क्या कर रही है, हेयर स्टाइल खराब हो जाएगा। और अगर नजर लग गई ना तो जिंदगी खराब हो जाएगी। मुझे तो बस फरकान की नजरों का इंतजार है। आपको पता है जब मैं आज पार्लर गई ना तो मैंने पार्लर वाले का दिमाग बहुत खराब किया, और आपको पता है उसने क्या बोला? कहती बाजी अपनी शादी पर ना हमारे पार्लर मत आइएगा। इतना प्यार करती हो फरकान से? इससे भी ज्यादा। हमारा जब निकाह हो जाएगा ना तुम्हें और मोहब्बत हो जाएगी उससे। निकाह में बड़ी ताकत होती है, मियां बीवी एक खूबसूरत कशिश में बन जाते हैं। इंशाल्लाह। अभी वो फुरकान कह रहा था कि वो आज ही रुखसत करके ले जाएगा मुझे। एक दीवाना वो, एक दीवानी तुम। दीवाने तुम दीवाने हम, ये तो किसी मूवी का टाइटल नहीं। वैसे सामिया कहाँ रह गई है? बहन नहीं रही अब वो तुम्हारी, जिठानी बन गई है। कहने लगी ससुराल वालों के साथ ही आऊंगी। तो ठीक है, मैं भी आज से उसकी छोटी बहन नहीं, देवरानी बनकर दिखाऊंगी उसे। सामने कम, माशाल्लाह लुबना तुम तो बहुत प्यारी लग रही हो, ऊपर से ड्रेस भी बहुत प्यारा लग रहा है। क्यों नहीं लगेगा, 28,000 का जोड़ा था, ये मैडम 9,000 रुपए का लेकर आई हैं। कितनी समझदार है ना। जी यकीन करें आप, अपनी औलाद की खुशियों से ज्यादा पोते और पोतियों की शादी की खुशी हो रही है। बिल्कुल सही कह रही हैं आप, वो हमेशा से सुनते आए हैं ना कि असल से ज्यादा सूद प्यारा होता है, यही बात है। बेशक बेशक, बिल्कुल सही कहा आपने। मैं इस शादी से इतनी खुश हूं ना कि मैं आपको बयान ही नहीं कर सकती। और मेरा फुरकान वो तो दीवाना हो रहा है, पता क्या कह रहा था? कहता दादू आज ही रुखसती करवा ले। उनके अब्बा ने बहुत समझाया उसे कि बेटा ऐसा होता नहीं है, मेरा फुरकान बिल्कुल लुबना की तरह ना खलंदड़े मिजाज का है। देख लीजिएगा दोनों की जोड़ी खूब सजे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, अल्लाह आपकी जुबान मुबारक करे। आमीन आमीन।